दोस्तों कैसे हो आप लोग। तो दोस्तों सुबह उठने के बाद मैं आ जाता हूँ अपने बर्ड सेटअप पर और देखता हूँ कि मेरे तमाम बर्ड्स एक्टिव और हेल्दी होते हैं। दोस्तों अगर बात की जाए फिंचेस की तो मेरे पास बेंगलाइज फिंच के दो पेयर हैं, एक ये वाइट और कत्थई वाला और एक नीचे है, दोनों वाइट क्रस्ट के अंदर। और इसी के साथ मेरे पास दो असील पट्ठे भी हैं। दोस्तों ये असील पट्ठे मैं छोटे से लेकर आया था मार्केट से, अब माशाल्लाह से बहुत बड़े बड़े हो गए हैं। दोस्तों डव ने कल एक अंडा दिया था, मैंने सोचा आज भी अंडा देगी, लेकिन डव ने सिर्फ एक ही अंडा दिया है और आज दूसरा दिन है, आज कोई भी अंडा नहीं दिया डव ने। हो सकता है ये कल अंडा दे दी। तो दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह हमारी डव एक्टिव और हेल्दी है और इसका एग भी अल्हम्दुलिल्लाह से हेल्दी है। कंटेंट पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें।